بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونصلي ونسلم على محمد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اسلام کی دولت سے اور ایمان کی دولت سے نوازا اور اس نعمت جو ہمیشہ رہنے والی ہے وہ ہمیں عطا کی. اگر اس نعمت کے ساتھ چلے گئے تو ہمیشہ میرے ساتھ رہے گی, اس نعمت کے بغیر گئے تو کچھ بھی ہمارا ساتھ نہیں ہوگا. اس لیے کل ہم نے جمعے میں بات کی تھی وقت کے اوپر, یعنی وقت کی قدر کرنا, وقت کی اہمیت. وقت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے, وہ ضائع ہو جائے تو واپس نہیں آئے گا, لیکن پھر بھی اگر وقت ضائع بھی ہو گیا تو ممکن ہے کہیں نہ کہیں اللہ ہمیں کامیاب کر دے. وہ وقت تو واپس نہیں آئے گا لیکن کسی نہ کسی درجے میں کامیاب ہو جائے. لیکن اگر ایمان کو ضائع کر دیا تو یہاں بھی ناکامی ہے اور آخرت میں بھی ناکامی ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایمان وقت سے بھی بڑی نعمت ہے. دو نعمتوں کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ ایسی نعمتیں ہیں, اللہ کے نبی فرما رہے ہیں, جس کے بارے میں اکثر لوگ گمراہی میں. وہ کون سی ہیں؟ صحت اور وقت, یعنی جو فارغ وقت ہوتا ہے نا انسان کا اور جو صحت ہے, اس میں گمراہی میں لوگ, امت گمراہی کے اندر, اس کے اندر. لیکن ایک نعمت ایسی ہے کہ اگر اس کے بارے میں گمراہی میں آ گئے تو ہمیشہ کا نقصان ہے, وہ ایمان ہے. صحت اور وقت کو ضائع کیا, وہ نقصان تو اپنی جگہ ہے, لیکن ہو سکتا ہے اس نقصان کو کسی طرح بھر دیں آخر جا کے. لیکن ایمان کا نقصان جس کا ہو گیا وہ ہمیشہ کا نقصان ہے, دنیا اور آخرت کا نقصان ہے. تو اس نقصان, ایمان کے نقصان کی حفاظت کیسے کریں کہ ایسا نقصان ہو نہ, اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں ایک رول ماڈل نصیب کیا, رحمت للعالمین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنا کے بھیجا, ایسا اگزامپل بنا کے بھیجا کہ چاہے اس زمانے میں لوگ رہتے ہوں یا آج رہتے ہوں, چاہے دنیا کے کوئی بھی حصے میں ہوں یا کسی بھی وقت میں ہوں, ان کے لیے. کل مجھ سے غیر مسلم جو ہے پوچھ رہی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو 1400 سال پہلے تھے, آج ماڈرن مسلمز کے لیے کون رول ماڈل ہے؟ میں نے کہا آج بھی ہمارا رول ماڈل وہی ہے. اس کا ایک صحیح سوال تھا کہ ماڈرن مسلم جو اپنا آپ کو کہتے ہیں ان کو کوئی رول ماڈل چاہیے, میں نے کہا رول ماڈل وہی ہے. یہ البتہ ہو سکتا ہے کہ ان کے سمجھنے میں اور ہمارے سمجھانے میں کمزوری ہو, جس وجہ سے وہ جو ماڈرن مسلمز ہیں, جو اپنا آپ کو ماڈرن مسلمز کہتے ہیں, وہ سمجھ نہیں رہے. لیکن ہمارا رول ماڈل ایک ہی ہے اور قیامت تک وہی رہے گا, ہمارا مینوئل ایک ہی ہے قرآن اور قیامت تک وہی رہے گا. تو قرآن اور نبی تو قیامت تک وہی رہنے, ہماری سمجھ میں اور ہمارے سمجھانے میں کمزوری ہو سکتی ہے,
लोगों के समझने में कमज़ोरी हो सकती है, हमारा समझाने का तरीका गलत हो सकता है, लेकिन अल्लाह का कुरान और अल्लाह का नबी तो एक ही है। और वो अल्लाह ने इसलिए तो अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाया, वरना तो हर चंद सौ साल बाद, हर अरसे बाद अल्लाह एक नबी भेजते थे। उसकी एक वजह थी, ईसा अलैहिस्सलाम के बाद भी 600 साल कमोपेश उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, एक वजह थी। तो 1400 साल का जो गैप देना और क़यामत तक एक ही नबी को रखना आखिरी नबी, उसकी एक वजह है। और उस अल्लाह से बेहतर वो वजह नहीं कोई जान सकते। नबी एक ही आखिरी थे और वही रहेंगे, वो हमारे रोल मॉडल हैं। तो आज का जो हमारा मज़मून है, हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को मुख्तसर से तौर के ऊपर थोड़ा सा उस पर रोशनी डालनी है, देखनी है। यानी आज का हमने मज़मून रखा था कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले की ज़िंदगी, जो हम अर्ली लाइफ कह सकते हैं, उसमें क्या वाक़यात पेश आए या क्या हमारे लिए कुछ सबक हैं उसके अंदर, उसका थोड़ा सा एक मुज़ाकरा। वैसे तो शायर ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तो ऐसी है कि क़यामत तक सुनने वाले सुनते रहे और कहने वाले कहते रहे और लिखने वाले लिखते रहे तो वो ख़त्म नहीं होगी, वो अल्लाह ने शान दी थी। लेकिन ये मुज़ाकरा, ये रिमाइंडर मेरे लिए भी, आपके लिए भी है कि अल्लाह ने किस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा और क्या वाक़यात हुए, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले कैसे शख्स थे, उनके आसपास का क्या माहौल था। और इंशाल्लाह इसी मज़मून को हम अगले महीने भी कंटिन्यू करेंगे, जिसके अंदर नबूवत के बाद की बात इंशाल्लाह करेंगे। तो सबसे पहले तो ये समझें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नबूवत से पहले का वक्त, यानी वो कौन सा है, वो पैदाइश से लेके 40 साल तक उम्र का है, यानी वो सारा वक्त नबूवत से पहले का है। लेकिन नबूवत से पहले का किस तरह है कि उनके ऊपर अल्लाह की वही अभी तक नाजिल नहीं हुई, लेकिन वो चुने हुए तो आदम अलैहिस्सलाम से पहले। आदम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है जब वो ज़मीन पे उतार दिए गए और 40 साल तक वो एक जगह थे और हव्वा अलैहिस्सलाम वो एक जगह थी। तो उन्होंने जब अल्लाह की तरफ मुतवज्जो की तो अल्लाह के अर्श के नीचे अल्लाह के नबी का नाम साथ देखा। इससे पता चलता है कि अल्लाह ख़ुद एक हदीस कुदसी में फरमा रहे हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया और आखिरत, ये दुनिया और सारे जो इसके अंदर है वो सारा सिस्टम है, इससे पहले चुना था एज अ लीडर ऑफ ऑल प्रॉफिट्स, यानी सब नबियों के, अंबियाओं के सरदार, वो तो उससे पहले चुन गए थे। नबूवत उनको जो मिली, जो वही मिली एक दुनियावी तरीके से, वो 40 साल की उम्र में मिली, लेकिन वो तो पैदाइशी चुने हुए थे, वो पैदा होने से पहले चुने हुए थे, उनका ख़ानदान चुना हुआ था, उनके लिए एक मिशन चुना हुआ था अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, उनका तौर और तरीका चुना हुआ था। वो नबियों के लिए भी मिसाल थे, किताबों में मिसाल थे, ऐसा कि बाकी नबियों ने उनको अल्लाह से मांग, उनकी उम्मत को अल्लाह से मांगा, उनकी नबी उम्मत में आने के लिए दुआ की, यानी उनकी उम्मत में कैसे आ जाए। ऐसे ही ईसा अलैहिस्सलाम की जो दुआ थी वो कबूल हुई कि वो ऐज़ा उम्मत ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शामिल होंगे, वो एक दुआ थी जो अल्लाह ने कबूल की। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो पैदाइश से होने से पहले चंद वाक़यात, एक तो जो बड़ा मशहूर वाक़या है वो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शहर में पैदा हुए, मक्का में, उधर काबा पहले से मौजूद था। वो बनाया काबा, अल्लाह ने किसको हुक्म दिया था बनाने का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब वो काबा बनाया इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर और फरिश्तों की मदद से, तो उसके बाद अल्लाह ने वहाँ आबादी कायम की, वह उम्मतें आईं। और उस पर हम बाद में बात भी करेंगे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख़ास दुआ की जो कुरान के अंदर रब्बना से मेंशन है, तो उस दुआ का असर ये हुआ कि अल्लाह ने आखिरी नबी को उस शहर में भेजा। तो जो वो काबा था, एक लीडर या बादशाह कह लें, उसको उस बिल्डिंग से बड़ी तकलीफ़ थी, क्योंकि लोग इस्लाम से पहले भी वहाँ पे इबादत के लिए आते थे,
अपने तौर पे हज के लिए आते थे। आता है कि नंगे भी तवाफ़ करते थे, बुत की भी इबादत होती थी, लेकिन वो काबा के अंदर और काबे के इर्द-गिर्द होती थी, वो सिलसिला चल रहा था। लेकिन उस अब्रहा बादशाह को इससे तकलीफ़ थी, कहता है कि मैंने जो जगह बनाई है या मेरी जगह की कदर नहीं है, लोग उधर नहीं आते इधर आते हैं। तो उसने एक लश्कर तैयार किया, लश्कर में लोग भी ताकतवर वैसे भी थे, वो हबशी और उस जगह के इलाके के बड़े बड़े लोग थे, और उसने जो सवारी भी तैयार की वो हाथियाँ थी, वो लेके वो पहुँचा मक्का की हदूद पे, उस वक्त जो हदूद थी। और उसने उसी वक्त से अपने रोब जमाने के लिए लोगों की चीज़ों पे कब्ज़ा कर लिया, बताने के लिए कि अब मैं यहाँ पे। तो उस वक्त के जो वहाँ पे कुरैश के लीडर थे वो थे अब्दुल मुत्तलिब, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा। वो जब उसके पास, उनको इतला हुई कि भाई वो आ गया है, उसने ये कुछ कर लिया है, तो वो उसके पास आए, उन्होंने से मुख्तसर सी बात की, उसने बताया कि मैं आया हूँ इस मकसद के लिए, तो उन्होंने उस पर बात ही नहीं की। हालांकि उनको काबे की कदर थी, वो सब काबे के जो है काबे से एक ताल्लुक़ रखते थे। तो वो कहते हैं तुमने जो मेरे ऊँट लिए ना वो वापस कर दो और मेरे लोगों को छोड़ दो। तो कहते हैं तुम अजीब लीडर हो, मैं तुम्हारे शहर पे आया हूँ कब्ज़ा करने के लिए और हमला करने के लिए, तुम अपने ऊँटों के पीछे लगे हो, अपने लोगों के पीछे लगे हो। तो कहते हैं देखो ऊँट मेरे हैं, लोग मेरे हैं, लेकिन काबा अल्लाह का है, मैं अपने उन चीज़ों की हिफाजत कर लूँ, अल्लाह अपने घर की हिफाजत कर लूँ। वो ये गैर मुस्लिम का ईमान है, अब्दुल मुत्तलिब को मुसलमान नहीं था। तो करना ये हुआ कि वो तो अपने जो सवारियां थी या जो भी चीज़ें थी वो लेके रुखसत हो गया वहाँ से, उसने अपने लोगों को भी आगाह कर दिया। अल्लाह सुबहाना व ताला ने अपनी कुदरत दिखाई कि पहले तो वो जो सवारियां लेके आए वो जाने को तैयार नहीं, जब वो वहाँ तक पहुँची तो अल्लाह सुबहाना ताला ने कुरान में ज़िक्र किया, कुरान में ऐसे ज़िक्र किया कि जो हमारे सामने वाक़ हो रहा है। कुरान में अल्लाह कैसे उसको फरमा रहे, अलम तरा कैफा फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, ये सूरह तो बच्चों को याद होती, छोटी सूरतों में से सूरह फील जिसको हम कहते हैं। फील का मतलब क्या है, हाथी। फील किसको कहते हैं, हाथी को कहते हैं अरबी में। तो ये ज़िक्र हो रहा है इस वाक़े का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले हुआ, और अल्लाह कैसे फरमा रहे हैं इसके अंदर कि आपने नहीं देखा। अल्लाह फरमा रहे हैं अल्लाह के नबी से कि आपने नहीं देखा। अब अल्लाह के नबी देखेंगे कैसे जब पैदा ही नहीं हुए, पैदा हो के भी कोई देखता तो वो याद नहीं होता क्योंकि बचपन का वाकया है, छोटी उम्र का वाकया है, जिस वक्त होश भी नहीं, लेकिन ये पैदाइश से भी पहले का वाकया है। और अल्लाह कैसे फरमा रहे हैं कि आपने नहीं देखा। इससे क्या पता चलता है कि जो अल्लाह कुरान में फरमा रहे हैं वो ऐसा सच और हक है कि ऐसा ही है जैसे हम आँखों से देख रहे हैं। हम जो आँखों से चीज़ देखते हैं वो कहते हैं मैं इसकी गवाही दे सकता हूँ, तो अल्लाह फरमा रहे हैं जो मैंने कुरान में फरमा दिया वो ऐसे ही है कि आप उसकी गवाही दो और कुछ नहीं करो, ये मानो उसको सच। तो अल्लाह फरमा रहे हैं ये वाकया आपकी पैदाइश से पहले हुआ लेकिन ये इतना सच है कि जैसे कि आपने देखा है। अब अल्लाह फरमा रहे अलम तरा कि आपने नहीं देखा, सवाल हो रहा है कि अल्लाह ने उन जो हाथी वाले लोग थे उनके साथ क्या किया, कि अल्लाह ने उनको कैसे जलील किया। अल्लाह ने, यानी आप सोचें ना, हाथी बड़े जानवरों में से, परिंदा छोटे जानवरों में से, और परिंदों के ज़रिए छोटे छोटे पत्थर, कंकरियाँ जिसको हम कहते हैं, वो जब हम हज पे जाते हैं कंकरी मारते हैं ना छोटे छोटे, तो वो इसलिए थोड़ी मारते हैं कि वो इमारत गिर जाएगी या वो जो पिलर गिर जाएगा, वो सिंबॉलिक होता है कि भाई सिर्फ इसलिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हाजर अलैहिस्सलाम ने, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने शैतान का इनकार किया था, तो हम भी उनकी रिस्पेक्ट के अंदर, उनकी याद के अंदर ये काम उधर करते हैं कि भाई कंकरियाँ मार दें, मानो उससे ना पिलर गिरेगा ना शैतान को कुछ हो रहा है। तो इसी तरह वो तो छोटे छोटे पत्थर से, उनसे क्या होना था, लेकिन अल्लाह का हुक्म ऐसा कि वो पत्थर ऐसे जाके लगे जिसको लगते थे वो उसी वक्त वहाँ ढेर हो जाता। और अल्लाह ने अपनी कुदरत दिखाई, वारसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। अल्लाह फरमा रहे कि वो ऐसे हो गए कि कुछ भी नहीं थे, ये अल्लाह की कुदरत। तो अल्लाह सुबहान तआला ने अपनी कुदरत दिखाई। तो ये वाकया, ये क्या कहलाता है, आमुल फील, हाथियों का साल। यानी हाथियों का साल क्या था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले हाथियों का साल हुआ।
उससे क्या मुराद है कि ये वाकया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हुआ, अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले दिखा दिया कि उस जगह की कदर क्या है, मक्का की कदर क्या है, काबा की कदर क्या है, उस शहर की कदर क्या है। और एक और वाकया, चंद वाकयात ऐसे हैं, वैसे तो बहुत से वाकयात हैं लेकिन चंद के ऊपर, मक्का और मक्का से आमतौर पर तिजारत के लिए लोग जाते थे, मौसम और तिजारत के माल के ऊपर डिपेंड करता था रुख क्या हो, कभी जाते थे शाम सीरिया और कभी जाते थे यमन, वो मौसम के ऊपर था, विंटर में जा रहे हैं समर में जा रहे हैं और सामान कौन सा बेचना जा रहे हैं। अक्सर मक्का वाले वो खाले बेचते थे, क्योंकि खाल क्यों अक्सर उनकी बिकती थी, क्योंकि कुर्बानियाँ उनके यहाँ उस वक्त भी होती थी जब वो लोग आके हज करते थे, उस टाइम पे जो हज जो हज सिलसिला था वो करते थे, वो कुर्बानियाँ करते थे, उनके पास खाले बहुत आ जाती थी, तो उनका खाल का कारोबार, उसमें एक्सपर्ट थे लोग पूरे साल, और दो साल में दो दफ़ा वो निकलते थे बेचने के लिए, वो अपनी जो खाले होती थी वो बेचते थे और दूसरा सामान जो यमन से शाम से सीरिया से लाते थे अपने पास, ताकि उनको भी चाहिए होता था राशन चाहिए हो जो भी चाहिए वो लेके आते थे। तो इसी तरह एक ग्रुप गया और रास्ते में वो उनको एक इबादत गुजार उस वक्त का जो अपने इल्म भी रखता होगा, इबादत गुजार भी, मंक्स जिसको हम कहते हैं मंक्स, तो वो कोई उनको मिला रास्ते में, कहने लगा तुम कौन लोग हो। तो वो ग्रुप कुरैश का ग्रुप था, कहते हम मक्का से हैं कुरैश से, बोला तुम में एक नबी आएगा, ये अल्लाह की नबी के पैदाइश से पहले वो बता रहा है, क्योंकि कुरैश वाले इतने आमतौर पे किताबी ताल्लुक़ नहीं रखते थे, वो तिजारत में थे, जंग में थे, जंजू थे, लेकिन वो बंदा एक सीधा साधा एक जगह रहता, उसने कहा तुम में एक एक आएगा अनकरीब आने वाला है अल्लाह का नबी, वो आखिरी नबी होगा। तो ये एक वाकया हुआ। फिर उसी दौर के अंदर अब्दुल मुत्तलिब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं, उन्होंने ख्वाब देखा, वो एक दफ़ा काबे में सो रहे थे आराम फरमा रहे थे, उन्होंने ख्वाब देखा कि एक दरख्त है जो उगता जा रहा है, यानी ज़मीन से निकला और बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, और कुरैश के कुछ लोग तो उसकी जो टहनियाँ हैं ब्रांचेज है उसको पकड़ के सहारा ले रहे हैं, यानी उसके साथ ऊपर जा रहे हैं, कुछ जो उसको काटने की कोशिश कर रहे हैं, और एक नौजवान जो है वो उनको रोक रहा है, और अब्दुल मुत्तलिब ख़ुद उस ख्वाब के अंदर कोशिश कर रहे हैं कि वो पहुँचें उस तक, लेकिन पहुँच नहीं सक रहे हैं, और उसमें आँख खुल गई उनकी। तो वो उन लोग का आमतौर पर रुझान होता था कि भाई किसी से जाके ख्वाब पूछे जो कोई उनके यहाँ कोई काबिल यानी एतबार हो, तो उससे पूछते थे जाके अपना ख्वाब कि भाई ऐसा ख्वाब देखा। तो वो गए एक के पास, और अब्दुल मुत्तलिब लीडर्स में से थे, तो जब उसके जिस के पास गए तो वो खुद देख के परेशान हो गए अब्दुल मुत्तलिब को कि आपके चेहरा रंग बदला हुआ है चेहरे का, क्या हो गया। बोला मैंने ऐसा ख्वाब देखा है। बोला देखो अगर आपका ख्वाब सच्चा है ना, फिर तो आप ये खुश हो जाओ कि आपके बच्चों में से कोई आएगा जो आपको भी रोशन करेगा और संभालेगा, इन लोगों को संभालने वाला कोई बनेगा। तो अब्दुल मुत्तलिब शुरू में ये समझे कि अबू तालिब, वो उनके सबसे काबिल बच्चों में से या सबसे करीब बच्चों में से थे, तो अबू तालिब जो आप सुसम के चाचा थे, वो समझे इसके इनके बारे में खुशखबरी, तो उन्होंने अपने बेटे को जाके बता दिया मुझे लगता है वो तुम हो गए। लेकिन अल्लाह का करना, वो ना उनके अबू तालिब थे ना वो अब्दुल्ला थे, अब्दुल्ला जो आप सुसम के वालिद, वो अब्दुल्ला के बेटे यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर ऐसा हुआ कि जो उनके बेटे अब्दुल्ला थे उनकी शादी हुई, निकाह हुआ आमिना से, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा, और कुछ अरसे बाद वो सफ़र पे निकले। इसी तरह वो जो सफ़र सीरिया और यमन का सफ़र होता था, तो वो सफ़र के अंदर बीमार हुए, शादी को भी शायद 6-7 महीने भी होंगे, ज़्यादा अरसा नहीं, सफ़र में बीमार हुए और उसी सफ़र में उनका इंतकाल हो गया। और जिस वक्त उनका इंतकाल हुआ तो उनकी जो बीवी थी आमिना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा, वो उस वक्त हामिला थी, प्रेग्नेंट थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेट में थे। तो यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वालिद को नहीं देखा, और उससे चंद महीने बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। लेकिन आमिना रज़ी अल्लाह उनसे राज़ी हो, वो फरमाती हैं कि जिस दौरान मैं अपने बेटे को पेट में लेके जाती थी, मैं गौर करती थी कि जो दूसरी औरतें हामिला हैं या प्रेग्नेंट हैं वो बड़ी तकलीफ़ में होती थी, लेकिन मुझे ऐसा कुछ फील ही नहीं होता था। ये तो पता था कुछ है,
लेकिन कोई चीज़ मुझे फ़ील नहीं होती थी, यानी कोई दुश्वारी नहीं भी उस दौर के अंदर। अलबत्ता ये हुआ कि मुझे ख्वाब बहुत आते थे, बहुत किस्म के ख्वाब। एक ख्वाब आया जिसमें पूरी शाम रोशन हो रही है, यानी मेरे पेट से ऐसी लाइट निकल रही है ख्वाब के अंदर, वो पूरी जो शाम का इलाका है सीरिया का, उस वक्त सीरिया का इलाका ये नहीं था जो आज है, बहुत बड़ा इलाका था, वो सारा रोशन हो रहा है। एक दफ़ा ख्वाब देखा कि उसमें एक आवाज़ आ रही है मुझे कि तुम जो अपने पेट में बच्चे को लेके फिर रही हो वो बहुत अजीम है, यानी दुनिया का अजीम शख्सियत है, जब वो पैदा हो जाए तो उसको नाम मोहम्मद देना। ये आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा का ख्वाब था जिसकी वजह से आप सल्लम को नाम मोहम्मद, क्योंकि अल्लाह ने वो रिज़र्व किया था, इनसे पहले किसी को नाम मोहम्मद नहीं मिला तारीख़ के अंदर, आदम अलैहिस्सलाम से लेके आप सल्लम तक किसी को नाम मोहम्मद नहीं मिला। तो जब पैदाइश का वक्त आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, तो उनके दादा को इत्तला की गई, क्योंकि वालिद तो थे नहीं, तो आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा जो उन्होंने भेजा भाई कि इनके दादा को इत्तला की जाए कि इनके यहाँ पोता हुआ है। तो बहुत खुशी खुशी वो काबे के पास थे, वो आए, बेटे को लिया और उन्होंने फ़ौरन एक बेटे को नाम दे दिया। और वो बेटे को नाम क्या दिया, उनका एक बेटा था जो यंग एज में 9 या 8, 9, 12, 10 साल के अंदर वो वफात पा गया था, और उस बेटे को बड़ी याद थी अब्दुल मुत्तलिब को, तो कहते हैं इसका नाम, मेरे पोते का नाम मेरे बेटे के ऊपर रखूँगा। तो जैसे ही वो नाम तो रख दिया, फिर जो आप ससुर की वालदा थी उन्होंने अपना ख्वाब सुनाया, बोला ये ख्वाब मुझे आया था, तो उन्होंने भी कुछ इसके ख़िलाफ़ नहीं कहा, क्योंकि वो पहले ही जानते थे कि ये बेटा भी बड़ा स्पेशल है, तो जो ख्वाब आया होगा वो भी स्पेशल होगा। तो उन्होंने फौरन जो है वो नाम अपने पोते को वो नाम दे दिया मोहम्मद, और फिर जाके उसका ऐलान किया, और यहाँ तक जो है वो अकीका भी उनके दादा ने करवाया, वो पूरे शहर के अंदर ऐलान किया अपनी खुशी का कि ये मेरा पोता है। तो जब उनका बचपन उसके अंदर आता है कि वो उनके दादा उनको बहुत लेके करीब बैठते थे, उनके वालिद तो थे नहीं, और सारे जो चाचा थे इनके, जो ताया चाचा, वो सब अपनी अपनी मसरूफियात के अंदर थे, तो दादा उनको बहुत करीब लेके चलते थे। इसके अंदर हमें कुछ सबक मिलते हैं, आता है कि दादा हमेशा जब उनको मजलिसों में लेके बैठते थे तो कहते थे कि एक दिन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद भी कहते थे और लोगों को भी कहते थे, एक दिन ये बड़ा काम करेगा। इससे उलमा फरमाते हैं कि बच्चों का सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है जब हम उसकी तारीफ़ करें। एक तारीफ़ होती है जो सिर्फ फजूल की तारीफ हो, यानी आप उनको बिगाड़ रहे हैं, वो तारीफ़ की बात नहीं हो रही है, इधर हो रही है जब वो कोई अच्छा काम करें, जब वो कोई, जैसा वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो क्या ही बात, उनकी क्या ही तारीफ़, उनकी क्या ही खूबियाँ। तो वो जिस तरह अदब से बैठते थे, बड़ों की बात सुनते थे, उनको लेते थे, तो उनकी तारीफ़ भी फिर बड़े करते थे। तो ये भी उलमा फरमाते हैं कि ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को, जब बच्चे अच्छे काम करें तो उसका उनको किसी तरह उनको जो है ये वेरीफाई भी करें, आपके भाई बताएं कि हम नोट कर रहे हैं कि आप अच्छा काम कर रहे हैं। इससे बड़ा फ़ायदा होता है, बच्चे का कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि हम भी कुछ हैं, हम कुछ कर रहे हैं, और माँ बाप गौर भी कर रहे हैं। वरना अच्छे काम करें उस पर नहीं मिलता, लेकिन बुरे काम पर डांट पड़ती है। तो बोला इससे बहुत नेगेटिव इफ़ेक्ट पड़ता है, ये आप सब उनकी तरबियत में भी नहीं था। दूसरी चीज़ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, क्योंकि उस वक्त जो हालात थे ये थे कि अरब मुल्क के अंदर एक रिवाज था, वो क्या था कि जो बच्चा पैदा हो उसको बाहर भेज दिया जाए, कहाँ, किसी ऐसे गांव के इलाके के अंदर जहाँ पे उनकी तरबियत अच्छी हो, हवा भी अच्छी हो। यानी अब अंदाज़ा लगाएं उस वक्त मक्का में क्या पोल्यूशन होगा, लेकिन फिर भी उसका अहतमाम होता था कि मक्का शहर से, क्योंकि शहर है, कहीं गांव में भेज दिया जाए जहाँ पे थोड़ी आबो हवा अच्छी हो जाए और बच्चे की तरबियत हो जाए, बच्चा जो है हर लिहाज से उसकी बेहतर, उसकी जो है ग्रोथ हो। तो हर चंद अरसे में ये एक टाइप का आप कह लें कि बाज़ार लगता था, औरतें आती थी बाहर से, और जहाँ वो देखती थी कि भाई
कोई बच्चा है लेने वाला तो वो पूछती थी घर घर जाके कि भाई बच्चा है तो दे दें हमें, सीज़न होते थे उसके। अब सबको ये बात मशहूर तो हो गई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है लेकिन यतीम है। अब अब्दुल मुत्तलिब तो उनके दादा हैं, कुरैश के लीडर हैं, अमीर हैं, सब कुछ हैं, वेल्थी फैमिली से, लेकिन दादा कितना देंगे अपने पोते के लिए? हम उनको लें जिनके खुद के जिनके बाप हयात हैं। सब ने जो है वो बच्चे ले लिए जिनके कोई ना कोई पेरेंट्स थे, यानी वालिद थे। अब एक औरत है हलीमा के नाम से, वो पहुंची बिल्कुल आखिर के अंदर क्योंकि उनकी सवारी कमज़ोर, उनका जो है वो पहुंची जब तो सारे बच्चे ले चुके थे। उनको पता चला भाई सारे बच्चे तो ले गए, एक बच्चा बाकी है जिसको कोई लेना नहीं चाह रहा। तो उन्होंने कहा कोई मसला नहीं, यतीम है तो क्या हुआ, मैं ले लूँगी। तो वो गई, उन्होंने बग़ैर शराइत के उनको लिया। हर जाहिर सी बात है इवज तो उनको वो जो उजरत होती वो तो मिली अब्दुल मुत्तलिब से, लेकिन अल्लाह का करना ये हुआ जब वो वापस जा रहे थे रास्ते में, कहती हैं हलीमा ख़ुद भी और जो देखने वाले थे कहते हैं कि उनकी सवारी सबसे एंड में थी, निकली भी मक्का एंड में मक्के में आई है, आखिर में मक्के से रवाना, क्योंकि वो तो सब रवाना हो गए अपना काम करके, वो सबको पार करते हुए सबसे पहले पहुँची मंजिल पर। और हलीमा फरमाती हैं जिस अरसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी परवरिश में थे तो बोला कि मेरे यहाँ बरकतें थी, जो चीज़ें मेरे यहाँ पहले नहीं थी वो सब हो रही थी। तो ख़ुद जब एक वक्त आया कि जब बेटे को वापस करना था तो ख़ुद उनकी वालदा के पास हलीमा गई, कहती हैं कुछ और अरसा रख लूँ। और फवाइद क्या सुना रही हैं कि आपके बच्चे के लिए और अच्छा है, अच्छी हवा मिल जाएगी, मेरे साथ और चले जाएगा। वापस तो लेके आई हैं अमानत के तौर पे कि भाई आपका बेटा वक्त पूरा हो गया हमारा, जो एक होता है एक टाइम पीरियड जो, लेकिन फ़ायदा हो जाएगा आपके बच्चे को, वो थोड़ा और उस माहौल में रह जाएगा, थोड़ा और फ़ायदा हो जाएगा। तो आमिन ना चाहते हुए भी क्योंकि माँ है, लेकिन कहती हैं चलो बच्चे का फ़ायदा हो जाएगा ना, ले जाओ। तो वो लेके चली गई। अब ये करना हुआ जैसे ही उन लोग वापस पहुँचे उसके कुछ अरसे बाद एक वाकया पेश आ गया, हादसा तो नहीं एक वाकया पेश आया। अब वाकया क्या पेश आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब चंद साल के थे और बच्चों के साथ खेल रहे थे, जो अपने रज़ाई भाई बहन उनके साथ खेल रहे थे, यानी हलीमा के जो अपने बेटे थे या बच्चे थे और दूसरे जो बच्चे होंगे गाँव के उनके साथ खेल रहे थे। अचानक एक फरिश्ता आया, अब उस वक्त तो नहीं पता कि भाई फरिश्ता है कौन है। वो फरिश्ता लेके उसने उनको लिटाया, जैसे सर्जरी नहीं होती, सर्जरी अब लाइव सर्जरी हो रही है सबके सामने वो, और क्या हो रहा है कि उनको लिटाया, उनका जो है सीना खोला, उनका दिल निकाला, और कहते हैं कि एक शाइनी बर्तन था, चमकता हुआ बर्तन, उसमें जमजम का पानी था, उससे उनका दिल धोया और वापस प्लेस कर दिया। लेकिन ये जब शुरू में मामला हुआ ना, ये देखने से पहले ही जब ये सारा मामला हो रहा था तो उनका जो रज़ाई भाई था वो भागा अब हलीमा के पास, कहने लगा कि मोहम्मद को मार दिया। अब वो भी डर गई, एक तो अमानत है और वो टाइम एक्सटेंड करवा के आई है और गारंटी भी कि मैं ख्याल रखूँगी, सब कुछ होगा। अब वो और उनके शौहर और सारे गांव वाले भागे जहाँ बच्चे खेल रहे थे कि भाई क्या हो गया। बच्चा तो वो डर गया ना कि भाई किसी ने लिया, और उसने ये बस ये देखा कि किसी ने पकड़ लिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो तो फरिश्ते थे। तो कह रहा मोहम्मद को मार दिया। अब वो सब भागे, जब देखा तो उधर आए तो फरिश्ता तो चले गए थे लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे और उनका रंग, चेहरे का रंग तब्दील था। तो वो उस वक्त कुछ बोले नहीं और खामोश थे और ख़ुद भी घबराए हुए थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे थे, तो वो भी घबरा गई। और उसी वक्त जो है वो लेके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का चली और आमिना रज़ा को कहती हैं इनको रख लो और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन ये वाकया भी बता दिया कि ये कुछ कोई आया था इनके पास। लेकिन आमिना रज़ा ना फिर बताती हैं उनको अपने ख्वाब जो उन्होंने देखे थे, वो इत्मीनान में थी, अल्लाह ने उनको माँ भी ऐसी बनाया था, वो इत्मीनान में थी। ये सारा वाकया सुनने के बाद कहती हैं मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि ये खैर का काम हुआ है, जो भी हुआ है खैर हुआ है, क्योंकि मैंने जो ख्वाब देखे ना इनके होते हुए और जो मैंने महसूस किया है उनके होते हुए और पैदाइश के वक्त और जिस वक्त मैं उनको ले के पेट में थी जितने महीने, तो ये कोई काम ऐसा नहीं हुआ है कि जिससे उनको कोई नुकसान हो। तो वो इत्मीनान में थी,
जब लेके भी गए और वापस लेके भी, हैरान ज़रूर भी कि इतनी जल्दी क्यों वापस लेके आए, अभी तो आप लेके गए थे। तो उन्होंने पूरा वाक़या सुनाया, फिर उन्होंने अपने वाक़या सुनाए, फिर ये वक्त जो हलीमा के साथ था, दाई हलीमा, उनके साथ ये वक्त पूरा हो गया। अब ये अपने माँ के साथ हैं और उनकी उम्र होगी 4-5-6 साल। अब इधर एक और सबक हमें ये मिलता है, इनकी वालदा इनको लेके गई मक्का से यसरिब, जो आज का मदीना है। उलामा कहते हैं आज तो यसरिब कहना भी शरी लिहाज से मुनासिब नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी की वजह से उस शहर का नाम मदीना पड़ा है, तो मदीना, मदीने को मदीने ही रहने दें। तो यसरिब उस वक्त नाम था। तो उधर लेके उनको चली। अब जब उधर लेके उनको जा रही हैं तो सफ़र के अंदर कुछ चीज़ें हुई। एक तो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ये सोचें कि इधर हमें एक सबक मिल रहा है आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा से, कि हालांकि सफ़र कितना लंबा है, आज भी हम जाएं तो मक्का मदीना तकरीबन 400 किलोमीटर है। हाँ, आज इतना मुश्किल लगता है सफ़र जब गर्मी हो तो। अब उस वक्त का सफ़र वो कर रही हैं और कुछ लोगों के साथ ही हो रहा था सफ़र, लेकिन फिर भी, लेकिन किस लिए हो रहा था ये सफ़र? ताकि रिश्तेदारों से जाके मिले। तो उलमा फरमाते हैं क्योंकि उनकी जो आमिरा, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वालदा थी, उनके रिश्तेदार थे मदीना में, उस वक्त का जो मदीना था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों लेके गई उधर? ताकि अपने रिश्तेदारों से मिले। इससे पता चलता है बच्चों को बचपन से, ये ख़ास तौर पे पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए, जो इंडियन कम्युनिटी है, जो भी, जो सब कॉन्टिनेंट या दूसरे मुल्कों को छोड़ के इधर अपने बच्चे बड़े हो रहे हैं, इनके कोई भी कोई कनेक्शन रखें। उस वक्त जितना सफ़र मुश्किल नहीं है, फासला उससे ज़्यादा होगा, 400 किलोमीटर से ज़्यादा फासला है पाकिस्तान इंडिया का, लेकिन सफ़र उस वक्त से आसान है। उस वक्त कोई एमिरेट्स और कतर नहीं चलती थी, हाँ, आज ये सहूलियात हैं। तो कम से कम चंद दफ़ा तो ज़िंदगी में लेके जाएं, ताकि उनको पता चले किस रूट से आप लोग आए, वो कौन उनके रिश्तेदार थे, वो किस तरह वहाँ पे रहते हैं, ताकि बच्चे स्पॉइल्ड भी ना हो। यहाँ पे जब पानी खोलते हैं, नल खोलते हैं, तो साफ़ पानी आता है। मेरी पैदाइश यहाँ की है, लेकिन जब वाले साहब वहाँ लेके जाते थे ना, मेरे वालदा और वाले साहब जिस पर मेहनत करते थे, भाई लेके जाना है साल में एक दफ़ा, कभी साल में दो दफ़ा, कभी दो साल में एक दफ़ा, जो भी एक सूरत हाल बनती थी पास, तो पता चलता था भाई नल खोलो तो साफ़ पानी नहीं है। यहाँ पर तो आप नल खोल के भूल जाते हैं, शावर खोल के भूल जाते हैं, दांत ब्रश कर रहे हैं पानी भूल जाते हैं। वहाँ ये करो, पाकिस्तान में तो पानी चले जाएगा, आवाज़ आएगी भाई बंद कर यार गर्म पानी चलाइए, बंद कर यार पानी चलाइए। तो वो बच्चे जब देखेंगे तो उनको कदर होगी कि नल में पानी क्या चीज़ होती है, साफ़ पानी क्या चीज़ होती है। तो ले जाना बड़ा ज़रूरी है रूट्स के लिए, लैंग्वेज के लिए। अब ये जो आप को भेजा गया शहर से बाहर, क्यों? क्योंकि साफ़ लैंग्वेज सीखें, साफ आबो हवाएं मिलें, सेहत अच्छी हो। हिकमत थी उस वक्त, हिकमत थी, और आज हम हिकमत इस्तेमाल ही करते हैं। हम तो कहते हैं बड़ी तरक्की का, साइंस का दौर है, लेकिन और उल्टा पीछे जा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मदीने का सफ़र इसलिए था ताकि उनका जो रिश्तेदारों से ताल्लुक़ है वो बने। इतनी मेहनत करके वो लेके जा रही हैं और अकेली हैं, शौहर का इंतकाल हो गया है, लेकिन वो लेके जा रही हैं। और कहते हैं उस सफ़र के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चीज़ भी करी, जिसके बारे में तीन सुन्नतें, स्पोर्ट्स में तीन सुन्नतें कहा गया, आप सब ने उसके तरफ रुझान दिलाया। तीन कौन सी हैं? एक है स्विमिंग, तैरना, दूसरा है वो तीरंदाजी, और तीसरा है राइडिंग, जो हॉर्स राइडिंग होता है। तो जो स्विमिंग है, बाज ने लिखा है तारीख के अंदर कि आप सब ने उस सफ़र में स्विमिंग सीखी थी। अब वो कहाँ किस पॉइंट पे सीखी, लेकिन कहते हैं उन्होंने, यानी इस यंग एज में स्विमिंग सीख ली, उस वक्त 6 साल उम्र थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ये रुझान उस वक्त सेहत का और स्पोर्ट्स का और एक्टिविटीज़ का था, आज कितना ज़रूरी है। बहरहाल वो सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, या सबसे जब वापस आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वापसी का सफ़र हो रहा था तो आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा की तबीयत ख़राब हुई और उधर ही इंतकाल हो गया। कहते हैं कि मक्का के करीब आ चुकी थी, ज़्यादा करीब मक्का के थी, मदीना तो दूर था, और इंतकाल हुआ वहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की तदफीन भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदाज़ा लगाएं 6 साल की उम्र के बच्चे हैं, उधर ही बैठ गए और कह रहे हैं कि मैंने नहीं जाना यहाँ से, कब्र छोड़ के आगे नहीं बढ़ रहे।
कहते हैं बस मैं इधर ही हूँ, मैं इधर से आगे नहीं जाऊँगा। लेकिन किसी तरह करके, क्यों छोटे बच्चे थे, उनको गोद में लिया, जो उनके साथ खादिमा थी उनकी वालदा की, और उनको गोद में लिया और ले के चल चली वहाँ से। लेकिन आप सब बिल्कुल लेट गए थे, जो बताते हैं ना कि कब नहीं जाना मैंने यहाँ से, वालदा को छोड़ के नहीं जाना। अब क्या बीमारी भी होगी, क्या होगा, अल्लाह की तरफ से हुक्म आया कि वो भी बहुत यंग एज के अंदर कि उनका इंतकाल हो गया। बाज़ उलमा ने यह तारीख बताते हैं जिस तरह इंतकाल हुआ, कहते हैं कि हार्ट का प्रॉब्लम या हार्ट अटैक हुआ, ऐसे कुछ हुआ। तो बहरहाल उनका इंतकाल हुआ, उनकी तदफीन हुई, वहाँ से आगे चले। जब वापस मक्का पहुँचे तो उनको अब्दुल मुत्तलिब, जो उनके दादा थे, उनकी कस्टडी में दे दिया गया कि अब आप इनकी देखभाल करें। अब जब अब्दुल मुत्तलिब की देखभाली के अंदर उनको दिया गया, तो ये इनकी उम्र अभी 6 साल थी, 2 साल इनकी देखभाली में रहे और 8 साल की उम्र में अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। अब इनके पास कोई गार्डियन नहीं, डायरेक्ट होता ना, वालिद का इंतकाल पहले, वालदा का इंतकाल 6 साल की उम्र में, दादा जिससे ताल्लुक़ था, जिसके पास दिन गुजारते थे, दिन में दादा संभालते थे, एक फ़िगर थी, फादर फिगर थी, वो 8 साल की उम्र में वो भी चले गए। तो खैर पिक्चर के अंदर तो अबू तालिब आ गए, जो उनके चाचा थे, लेकिन वो बात नहीं थी, क्योंकि उनके अपने भी बेटे थे और उनकी अपनी भी फैमिली थी। तो आप सब का जो डायरेक्ट कोई गार्डियन होता वो नहीं था, वरना अबू तालिब ने जो किया वो कोई और किसी ने नहीं किया आप सब के लिए। उनकी हर हमेशा ढाल और शील्ड, जिसको हम खल्द कहते हैं, वो बन के खड़े होते थे। लेकिन उनको ऐसे ही बचपन से तैयार किया गया अल्लाह के अल्लाह से तवक्कुल पे, कि वो बच्चा आमतौर पे क्या, बड़ा भी ऐसे हालात हो तो टूट जाता है ज़िंदगी में। किसी का एक करीबी चले जाए ना, इंसान कभी कभी सालों साल इंसान के चले जाते हैं ज़िंदगी के, कि उस सदमे से बाहर आने के लिए, उस ट्रामा से बाहर आने के लिए। आसन उनके पहले वालिद चले गए, जिनसे कभी मिले ही नहीं, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा इस सफ़र में ऐसे गई, फिर दादा 2 साल बाद चले गए। ऐसे बड़े बड़े वाक़यात उनके साथ हुए, लेकिन अल्लाह ने उनको ऐसा स्ट्रॉन्ग रखा हर लिहाज से कि वो अल्लाह ने। तो ये एक, इससे हमें एक और सबक मिलता है कि बच्चों को जहाँ हमने सहूलियात देनी है, लेकिन उनको साथ साथ हालात के लिए तैयार भी करना है, क्योंकि कोई भी गारंटी हालात नहीं होते। आपकी ज़िंदगी अच्छी चल रही है, कोई गारंटी नहीं है। सब कुछ सही चल रहा है, कोई गारंटी नहीं है। आज ये मिल रहा है, कोई गारंटी नहीं है। तो बच्चों को सहूलियात देनी है, अगर अल्लाह ने आपको सहूलियात दी है, लेकिन साथ साथ उनको इसके लिए तैयार भी करें, मेंटली फिज़िकली, और वो हर लिहाज से बंदा कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि सिचुएशन क्या है। कोई सफ़र करा के मुझे याद है, हमारे वालिद हमें ले जाते थे, तो कभी कभी हम जब पाकिस्तान पहुँचते थे तो कराची की छोटी छोटी गलियों में अब्बू के साथ, मुझे अब तक वो याद है, दिखाते थे छोटे छोटे घर, छोटी छोटी सीढ़ियाँ टूटी भी होती थी, ऊपर जाए ऐसे, तो वो चीज़ें देख के आपको मतलब होता था कि यार ये भी है ज़िंदगी का हिस्सा, दूसरा ये भी है। और कोई आपके पास प्रिविलेज नहीं है कि आप इधर पैदा हुए या उधर पैदा हुए, ये अल्लाह की तरफ से, तो आपको उसकी कदर होगी। बच्चों को शुरू से जब ये मिलेगी तो फिर उनको कदर भी होगी, और वो शुक्र गुजारी वाली जो सिफात हैं वो आएंगी, उससे ज़िंदगी में हमारी आसानी होगी। आज जो बच्चे होते हैं ना कि एक के बाद एक चीज़ डिमांड कर रहे होते हैं, मुझे अपना कमरा चाहिए, मुझे इसके साथ भाई के साथ शेयर नहीं करना, मुझे इसके साथ शेयर नहीं करना, उसके पास तो ये है, उसने तो एक ये नया फ़ोन ले लिया, उसकी तो फुटबॉल टी शर्ट नहीं आ गई। आप डिमांड पूरे करते करते 2 जॉब भी करेंगे ना, पूरा नहीं होगा। इसके बजाय जैसे मैं बार बार कहता हूँ, 2 घंटे एक्स्ट्रा दें, लेकिन वो क्वालिटी टाइम ऐसा इन्वेस्ट करें कि बच्चों को ज़िंदगी की असलियत समझ में आए कि क्या है। खाली कार्ड क्रेडिट कार्ड होना काफ़ी नहीं है, और इससे खुशी नहीं आएगी। जितनी भी चीज़ें आ जाएँ खुशी नहीं आएगी जब तक अंदर से हम बिल्ड नहीं होंगे। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्मीनान दिया था कि 8 साल की उम्र में ये सब कुछ होने के बावजूद एक सॉलिड इंसान थे, ऐसे अखलाक के थे कि लोग उनकी तारीफ़ करते थे। अब हम उनकी जवानी की तरफ जाएँ, जैसे मैंने कहा कि टाइम तो शॉर्ट, कितना भी हम कर लें, हम तो अभी छोटा सा एक हिस्सा ले रहे हैं उनकी हर लाइफ के मोमेंट के, फिर भी इतना टाइम हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम जवानी की तरफ आ जाएं, यानी जब वो एक बचपन के उम्र से जब जा रहे थे, तो अब जब दादा की उसमें आ गए कस्टडी में, दादा के साथ वक्त तो गुजारते थे, लेकिन वो चाहते थे मैं खुद अपना भी कुछ करूँ, यानी कुछ सीखूँ मैं।
अब वो इतनी उम्र थी कि वो तिजारत पे तो नहीं जा सकते थे, आमतौर पे मक्का के अंदर तिजारत इस तरह होती थी कि तिजारत के काफ़िले जाते थे, तो उनको किस काम पे लगाया गया? उनको लगाया गया बकरे और बकरियाँ चराने के ऊपर, यानी एज अ शेपर्ड। और ये एक चीज़ है जो हमें समझनी चाहिए, इसके अंदर बड़ा सबक है। क्या सबक है इसके अंदर? के बताया गया कि सारे नबियों ने, इल्ला एक दो नबी, चंद नबियों के अलावा सब ने ये काम किया। इसमें क्या हिकमत है? जो बकरे बकरियां दुम्बा वगैरह जो होते हैं, भेड़ वगैरह, इसमें आजजी होती है। और इसके अंदर काम क्या होता है? आमतौर पे हमने अगर देखा हो तो वो जो बकरियां वगैरह चराते हैं वो पीछे से चराते हैं, वो आगे नहीं होते। इधर एज अ इमाम या जो लीडर और कम्युनिटी, उसको भी सबक मिल रहा है कि आपने आगे आगे नहीं होना है, आप हैं इमाम लेकिन आपने पीछे पीछे होना है, ताकि लोगों को आप तैयार करें, लोगों को आप सर्व ना करें, तैयार करें ताकि वो ख़ुद भी वो काम कर सकें जो आप कर रहे हैं। तो आप सरसम की ये तरबियत हो रही थी कि आपने आगे उम्मत को संभालना है, लेकिन उम्मत को ऐसे संभालना है कि जब आप छोड़ के चले जाएँ तो उम्मत आपके पीछे नबूवत वाला काम करें। तो उसके अंदर आप सबसे की तरबियत हो रही, कैसी होती है जब वो एक बकरा उधर जा रहा है, एक बकरी उधर जा रही है, और उनको चूँ मिला के चलाना पीछे से। और ये एक दुआ थी, एक दुआ की एक हदीस है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही, कि आप में से हर एक समझ ले चरवाहा है, और उससे उसकी जो उसको दिया गया उसकी जिम्मेदारी को पूछेंगे अल्लाह। तो यानी अगर हमें फैमिली दी है तो हमने फैमिली को ऐसा बनाना है कि हमारे पीछे भी फैमिली चलने वाली हो जाए, उसमें हर लिहाज से तरबियत करनी। क्या पता कल को हम इस काबिल ना हो। कितने ऐसी, अभी कल किसी का एक मैसेज आया कि एक फादर फिगर पर्सन था फैमिली के अंदर, लेकिन कोई एक्सीडेंट हादसा हुआ, अब वो काम नहीं कर सकते, या कभी इंतकाल हो जाता है, कभी कोई और बीमारी हो जाती है। कल मेरी एक हमारे मस्जिद के साथी से बात हो रही थी, तो उनकी उनकी जो अहलिया है वो बिस्तर पर आ गई हैं बिल्कुल अचानक। अब तो ये हालात अल्लाह की तरफ से आते हैं और कभी भी आ सकते हैं। अगर फैमिली मेंटली फिज़िकली तैयार नहीं होगी तो सब सर पकड़ के बैठ जाएंगे, लेकिन अगर हमें असलियत ज़िंदगी के सामने होगी तो हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा भी करना है और सब्र भी करना है। आप सिस्टम को इसलिए अल्लाह ने तैयार भी ऐसे किया और आप सिस्टम को ऐसा एग्जाम्पल भी बनाया। तो ये एक मिसाल है कि हर एक ज़िम्मेदार है, उससे उसकी ज़िम्मेदारी का सवाल भी होगा। तो इस तरह तैयार करें कि हम ना किसी पर बोझ हों ना कोई हम पर बोझ हो। उसका फ़ायदा क्या होगा कि हमारे होते हुए भी हमारे पीछे से भी लोग अपने आप को संभाल सकेंगे, आप एहसान करेंगे। और आज एक कॉन्सेप्ट नया जिसके ऊपर बड़ा स्कूलिंग के अंदर काम भी हो रहा है, वो कहते हैं कि लर्निंग बाय डूइंग। यानी ऐसे नहीं है कि आपको थ्योरी पढ़ाएंगे, आपको प्रैक्टिकल पढ़ाओ कि भाई उनको इसी तरह सीखें, करते हुए सीखेंगे, बोलते हुए सुनते हुए ना सीखे, आप करते हुए सीखो ताकि आप खुद कर सको, टीचर के भी मोहताज ना हो। तो हमने ऐसी उम्मत तैयार करनी है और अपने बच्चों को भी ऐसे तैयार करना है कि बिल्कुल वो एक मिसाल में देता हूँ, जब मैं कराची में हिफ्स करने के लिए मैं यहाँ से गया पहली दफ़ा, तो वहाँ पे एक टर्म चलता था, एक बिग्रेप जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में पता नहीं क्या कहते हैं उसको, मतलब एक जुमला चलता था, कहावत चलती थी, क्या कहते हैं उसको, तो वो कहते हैं मम्मी डैडी, कहते हैं मम्मी डैडी वाले बच्चे जो होते हैं ना वो बड़े बोझ होते हैं। मतलब ऐसा होता है कि हर चीज़ में वो ऐसे कुछ भी नहीं कर सकते, वो ऐसा लगेगा आपको बिल्कुल अल्लाह माफ़ करे, मतलब वो कुछ भी नहीं। तो मुझे उनको देख के वहाँ पे, हालांकि वो पाकिस्तान में पैदा हुए, कुछ ऐसे बच्चे होते थे हमारी क्लास में, कहते थे यार ये काम तो खुद कर ले भाई। तो उनको उस वक्त पता नहीं अब क्या कहते होंगे, कहते थे मम्मी डैडी है। मैंने कहा ये क्या होता है, फिर किसी ने समझाया ये होता है। मैंने कहा मैं 10 साल की उम्र में गया, मुझे ये चीज़ समझ में यहाँ से नहीं आ रही, क्योंकि आपकी लिविंग से नहीं, आप ही हो जाता है ना कि भाई बर्तन भी खुद धोने, कपड़े भी खुद धोने, आप घर वालों को भी करते हुए देख रहे हो। हमने बच्चों को दूसरी चीज़ों के लिए भी खुद तैयार करना है, दीन भी हमने ऐसा सिखाना है कि हमारे पीछे भी बच्चे दीन पे चलते रहे, अखलाक भी ऐसा सिखाना है कि हमारे पीछे भी बच्चे अखलाक पे चल रहे हो। तो ये आप सस्म की तरबियत थी कि कोई हो ना हो, उनकी तरबियत ऐसी थी। तो उन्होंने कुछ अरसा तो ये किया, इसके अंदर अल्लाह ने उनकी भी तरबियत की और उनकी रोज़ी भी इससे लिखी हुई थी। इससे भी पता चलता है कि जब अल्लाह के नबी नौकरी कर रहे हैं, जब तक आपकी नौकरी हलाल है तो वो तो बल्कि करना जायज़ नहीं बल्कि सुन्नत है, सवाब है।
कि आप हलाल रोजी कमाएं, और कोई भी नौकरी हो शर्माना नहीं चाहिए। वो एक चंद साल पहले, मैं किसी को इधर टारगेट नहीं कर रहा, मैं पता नहीं कहाँ ये वास्ता पड़ा, तो एक बंदा था जो क्लीनिंग कर रहा था, लेकिन जब उसको पाकिस्तान से फ़ोन आया, कहीं से भी फ़ोन आया, तो कहता है मैं ऑफिस में काम कर रहा हूँ। तो ऐसा स्टेटस बन गया है कि जो काम हमने, काम से स्टेटस बना लिया अपना। भाई आप जो कर रहे हैं वो बताने में शर्म क्या आ रही है आपको? हलाल रोजी तो कमा रहे हैं ना लोग, हराम में नहीं कमाते। वो तो ना, एक तो चोरी फिर सीना जोरी, और आप जो हलाल कमा रहे हैं, कम से कम हलाल तो कमा रहे हैं ना, किसी से मांग तो नहीं रहे, किसी के मोहताज तो नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर टाइम के जो जायज़ काम थे वो किए, और सहाबा ने भी किए, बड़े बड़े सहाबा ने चौकीदारी भी की है, बकरियाँ भी चराई हैं, लोगों के यानी देखभाली भी की है, सब कुछ किए। हलाल रिस्क लोग से मांग तो नहीं रहना, हराम तो नहीं कमा रहे ना। इस बात को भी समझने, जो हमने स्टेटस बना लिया ना, इसकी वजह से ऐसे मार खा जाते हैं, डिप्रेशन में आ जाते हैं, भाई ये नौकरी चली गई, अब ये कैसे करूँगा, क्या बताऊँगा। तो इस बात को, ये भी आप स्वयं की पूरी ज़िंदगी में सबक है हमारे लिए। फिर दूसरी, जब आप स्वयं का लेवल आया ना काम का, वो था बिज़नेस लाइन में आया। आप स्वयं बिज़नेस लाइन में पहले कैसे आए, वो भी इधर हमें सबक मिलता है कि पहले खुद बिज़नेस नहीं किया, पहले लोगों के बिज़नेस सीखे हम, और इस ये उनके लिए सबक है। देखिए हर लेवल में लोगों के लिए सबक है, आप उनकी लाइफ के लिए, ये उनके लिए सबक है जिसको अल्लाह ने बिज़नेस दिया हो। अगर आपके अपनी फैमिली है तो उनको फ़ौरन ना लगाएं, पहले उनको सीखने के लेवल पर लगाएं। फ़ौरन लगाएंगे तो वो आपका भी बिज़नेस ख़राब करेंगे, वो ख़ुद भी स्पॉइल्ड होंगे। लेकिन उनको अगर बिगिनर लेवल से लगाएं, आप सबसे मालदार फैमिली से थे, उनके दादा चाहते या उनके चाचा चाहते उनको डायरेक्ट लगा देते, भाई संभालो सारा बिज़नेस, नहीं उनको दूसरों को बिज़नेस दिया, आप सीखे जाके। तो इधर भी सबक मिल रहा है कि इतने ऑनेस्ट बंदे, इतने काबिल बंदे, इतनी ज़्यादा क्वालिटीज़, लेकिन नहीं, पहले आप जाके सीखें। तो आप सरसम लोगों के साथ चलना शुरू हुए यंग एज के अंदर, कभी सीरिया जा रहे हैं, कभी यमन जा रहे हैं, और जो उन लोगों के साथ वो जाते थे तो लोग उनके, क्योंकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया तीन जगहों पर लोगों के अखलाक आपको पता चलेंगे, बाकी जो तारीफ़ होती है बेकार होती हैं। किसी से आप सलाम दुआ कर रहे हैं ना, कह रहे हैं बहुत अच्छा बंदा है या बहुत अच्छी बंदी है, वो हम मस्जिद में मिलते हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छी तरह से मिलते हैं, आसान है मिलना। हज़रत उमर फरमाते हैं अगर तारीफ़ करनी है तो तीन जगहों से लोगों को पहचानो, किसी के साथ सफ़र करो, फिर आप कह सकते हो कि वाकई ये अच्छा बंदा है बंदी। सफ़र में पता चलता है ना, सफ़र इतना भारी होता है कि आपके सारे दूसरे साइड नज़र आता है, जो आप कहने के आदि होते हो वो भी कहते हो, जो करने के आदि होते हो वो भी करते हो, क्योंकि सफ़र है यार, सब चलता है, तो उधर आपकी असलियत निकलती है। तो सफ़र या डीलिंग्स, मामला जो होते हैं, ख़रीदना बेचना या रहना किसी के साथ, इन चीज़ों में, ये रहने वाली बात तो सबको लगी, जब रिश्ता लेने जाते हैं तो बहुत अच्छी साइड दिख रहे होते हैं एक दूसरे के, जब रहना शुरू करते हैं तो यार इसी से शादी हुई थी मेरी, ये वही बंदा है बंदी है यार, ये तो कहने में कुछ और, देखने में कुछ और, करने में कुछ और। तो ये तीन चीज़ों में तुम्हारा ने फरमाया कि इधर से असलियत पता चलेगी, बाकी ये बात ही कहने वाली है कि तारीफ़ें करते रहें किसी की। जब तक आप सफ़र नहीं कर रहे, जब तक आप मामला नहीं कर रहे, जब तक आप रह नहीं रहे उनके साथ, बेकार तारीफ। तो आप सम के साथ लोगों के सफ़र हो रहे हैं, मामलात हो रहे हैं, और हर बंदा उनकी तारीफ़ कर रहा है। इससे एक और चीज़ हमें मिलती है, अगर आज हम जो रो रहे हैं ना, सीवियाँ लिख के भी रो रहे हैं कि भाई हमें डिग्रियाँ हैं, सीवियाँ हैं, लेकिन लोग आपको जो काम मिल रहा है वो करें, सही तरह करें, अल्लाह आपके लिए रास्ते खोलेंगे। लेकिन करें ईमानदारी से, आठ घंटे लिख रहे हैं तो आठ घंटे करें, उधर सोशल मीडिया पर टाइम ज़ाया ना करें। जो अगर आपने आठ घंटे लिखे तो आपको वो हलाल कमाई भी हराम हो जाएगी, अगर आठ घंटे लिख के आपने सात घंटे काम किया, जो काम आपका लिखा था आपने नहीं किया। तो हलाल काम करें, सही तरह करें। आप के साथ अल्लाह ने क्या किया, कोई उनकी तालीम नहीं थी दुनियावी, लेकिन ऐसा कारोबार, ऐसी सिफात कि लोग कह रहे हैं कि आप हमारा कारवान लेके जाएं, आप लीड करें। चंद दफ़ा वो जब गए तो लोग कहते थे आप हमारा ले जाएं कारवान, और चंद दफ़ा तो वो लेके गए लोगों के साथ। एक दफ़ा ऐसे हुआ कि एक बहुत बड़ा ताजिर था, उसने कहा कि मैं अब नहीं जा सकता, उम्र होगी, बीमारी होगी, आप लेके जाओ, आप लीड करो पूरा कारवान। इतनी यंग एज में आप सबको पूरी जिम्मेदारी दे दी। अब जब वो लेके गए तो वो खुद जो माहिर ताजिर है वो नहीं गया है, और उसने किसी को हायर किया है। जिसको हायर करें उसको तो अपनी सैलरी मिल रही है, उसको क्या फ़ायदा है कितना प्रॉफिट हो, लेकिन उससे डबल फ़ायदा हुआ। जब आप सब वापस आए तो ये बात सब में मशहूर हो गई कि ये बंदा जो सबसे माहिर ताजर के सामान लेके गया है, इतना डबल प्रॉफिट लेके आया है, हम भी इसको हायर करेंगे।
और सब आप के पीछे डिमांड ऐसी हो गई आप की, सीवियाँ कोई भी नहीं थी, डिग्रियाँ कोई भी नहीं थी, डिमांड ऐसी कि हर बंदा चाह रहा है कि मेरा सामान भी ये लेके जाए, मेरा कारोबार भी ये लेके जाए। खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इधर आप को हायर किया। अल्लाह कैसे लाइन बनाते, ये आप की नौजवानी की, अल्लाह ने ऐसे ऐसी चीज़ों आप को नौजवानी में बचाया। बोलते ना शराब की तरफ कभी गए, न बुत की तरफ कभी गए, बुत की जो इबादत चलती थी 360 बुत होते थे, कभी नहीं गए। अल्लाह ने उनके वालिद को भी बचाया, कैसे बचाया कि लोगों के नाम थे बुतों के पीछे, अब्द ये अब्द वो अब्द ये, उनके वालिद का नाम भी अब्दुल्लाह ही था। अल्लाह ने ऐसे आप की नस्ल को बचाया कि खुद वो ना हुई कभी बुत की तरफ गए, ना कभी वो कभी उनके उनका जो सतर जब वो जवानी और बचपन के ऊपर आए तो उनका सतर भी किसी के सामने नहीं खुला। लेकिन अरब लोग वहाँ पे नंगे सतर नंगे काम करते थे और नंगे जो है वो तवाफ़ करते थे। तो अल्लाह ने आप की हिफाजत फरमाई। यहाँ तक आता है कि आप सस्म के बारे में कि हज़रत अली से आप ने फरमाया कि दो मरतबा मेरा दिल ऐसा हुआ जो वहाँ के नौजवान उस वक्त काम करते थे मैं भी करूँ। ऐसा नहीं कि वो कोई गलत काम, जैसे गैदरिंग्स में हिस्सा लेना नहीं, नौजवान होते हैं शुगर लगाएंगे गैदरिंग्स में जाएंगे, तो कहते हैं आप सस्म अपनी लाइफ के अंदर दो दफ़ा गैदरिंग्स में गए, ऐसी गैदरिंग जहाँ कोई शादी होगी कुछ भी होगी। कहते हैं दोनों दफ़ा मैं जब गया हूँ तो ऐसी आँख लगी कि सुबह ही उठाऊँ, यानी गैदरिंग्स में भी उनका दिल नहीं लगा, अल्लाह ने उनकी ऐसी हिफाजत। तो इससे ये पता चलता है जब हम कोशिश करेंगे अल्लाह हमारी ऐसी मदद करेंगे कि अल्लाह हमारी हिफाजत करेंगे। तो नौजवानी में अल्लाह ने उनकी हिफाजत की। अब खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनको पैगाम भेजा कि जितना लोग आपको ऑफ़र कर रहे हैं ना वो भी बहुत, एक तो औरत थी और अल्लाह ने उनको माली लिहाज से बहुत नवाजा था, तो वो ख़ुद अपनी तिजारत का माल लेके जाती नहीं थी, लोगों को हायर करती थी। तो उन्होंने आप से उनको ऑफ़र की, जितना लोगों ने आपको ऑफ़र किया उससे डबल मैं आपको दूंगी, आप मेरा ले जाएँ सामान। आसम ने एक्सेप्ट की ऑफ़र। इससे ये भी पता चलता है कि अगर आपको कोई जायज़ ऑफ़र आ रही है, डबल सैलरी की आ रही है, आप ले सकते हैं। वो देख सबक मिल रहे ना हमें इधर, लेकिन जायज़ हो तो आप ले सकते हैं। तो आप ने ऑफ़र कबूल की और वो भी इतनी होशियार थी, आप की तारीफ़ें तो सुन रही थी, लेकिन किसी पे अंधाधुन भरोसा ना करना, ये हमें सबक मिल रहा है इधर। हम जो बाज़ दफ़ा मार खाते हैं ना यार, मैं तो इसको अपनी कौम का समझ के, कितनी दफ़ा लोग मेरे पास आते हैं मसाइल लेके ना, यार मैं तो अपने इसको मुल्क कर लेके समझ के मैंने अपने काम पे लगाया, मैं छुट्टियों पे गया तो ये पूरा ये कर गया वो कर गया। भाई आपको सीरत तो पढ़े ना फिर कारोबार करें ना, सीरत के बगैर कारोबार करते हैं हम बिज़नेस टाइकून बन गए फिर गलतियाँ करते हैं। आप सल्लम की सीरत में पढ़ेंगे तो हमें चीज़ें मिलेंगी। खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एतबार ज़रूर कर रही हैं, लेकिन फिर भी अपना एक मोतबर बंदा साथ भेजा बहुत सी वजूहत की बिना पर। एक तो ये देखो कारोबार करता कैसे है, इतना फ़ायदा कैसे हो सकता है किसी को, इसलिए तुम साथ जाओ। और कहा क्या, ये आपकी मदद करेगा, बिल्कुल गलत नहीं, आपकी मदद करेगा, मेरा सामान है मुझे पता है कैसा है, तो इसको तजर्बा है, तो इसको आपको रास्ता भी दिखाएगा आपकी मदद भी करेगा। तो वो बंदा जब साथ हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में, देखें अब हम किसी ऐसे बंदे के साथ जिसकी अच्छी क्वालिटीज़ हों तो फ़ौरन हम उसकी तरफ उसके फ़ैन बन जाते हैं, उसके जो है वो कहते हैं यार ये वाकई कोई शख्स है, इसकी सिफात है। तब वो आप सल्लम के साथ सफ़र में क्यों ना उनका गिरवी बने। तो सफ़र में जो चीज़ें उसने देखी, जब वो वापस आए तो रिपोर्ट किसने करनी थी, उसने तो करनी थी, लेकिन आप सल्लम ने भी खुद रिपोर्ट करनी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिपोर्ट से पहले वो सारी रिपोर्ट दे के आया, कहता है कि ऐसा ताजिर मैंने कभी नहीं देखा, ऐसा ईमानदार, ऐसा प्रॉफिट बनाने वाला और ऐसा उसूलों का पाबंद ताजिर मैंने नहीं देखा। और दो चीज़ें उन्होंने ये और भी बताई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। एक तो ये कि आमतौर पर गर्मी अरब की क्या होता था कि भाई सख्त गर्मी, बोला मुझे पूरे सफ़र में कहीं ये महसूस नहीं हुआ कि मेरे पे तेज़ सूरज लगाओ। तो चंद वैसे तो इन चीज़ों पे बंदा गौर नहीं करता, लेकिन जब ये चीज़ हुई कि यार मुझे गर्मी लग, वो तजर्बेकार यंग लड़का था जो कई सफ़र में गया था खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का सामान लेके दूसरों के साथ, तो कहता है जब मैंने गौर किया कि मुस्तकिल पूरे सफ़र में एक बादल साथ साथ चल रहा है, आप सबको यानी क्या कहते हैं शेडो देते हुए, यानी छाऊँ देते हुए पूरे सफ़र में आने जाने के अंदर। बोले ये चीज़ मैंने गौर की, क्योंकि लोगों ने पूछा ना कि क्या देखा आपने सफ़र में। एक उसने ये बताया, दूसरा उसने ये बताया कि जब हम उस जगह से गुजरे, आपको याद होगा जब मैंने शुरू में कहा कि वो कुरैश के चंद लोग गुजरे, तो उसके एक मुंक ने जो उस वक्त बहीरा था, मुंक बहीरा जो वो उसने कहा कि आप में एक नबी आएगा।
तो उसी जगह पे इन लोग अभी रुके थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसी इलाके के अंदर, क्योंकि आमतौर पे कुरैश वाले वहीं रुकते थे, स्टॉप था वो कि दरमियानी पॉइंट होगा, तो वहाँ अब वो बंदा तो नहीं था, वो तो गुजर चुका होगा, उधर कोई और था इसी तरह इल्मी शख्स। उसने उस लड़के से पूछा ये कौन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी नौजवान थे, लेकिन वो लड़के से पूछा ये कौन है तुम्हारे साथ, बोला मैं कुरैश से एक लड़का है, ये तिजारत का सामान ले कर चल रहा है, मैं इसके साथ हूँ। बोला ये जो बैठा हुआ है ना, और जो सारी निशानियाँ मैं देख रहा हूँ, क्योंकि वो सारी निशानियाँ देख रहा था, वो जो आसमान का वो जो यानी बादल का साया और ये सारी चीज़ें, बोला ये कोई नहीं, ये अल्लाह का नबी है। एक दफ़ा फिर एक गारंटी मिल रही है उस लड़के को, तो वो जाके इसने ये भी बताया। जब अब ये खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को सारी कारगुजारी पहुँच गई, सारी रिपोर्ट पहुँच गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर ख़ुद भी हाजिर हुए। अब अंदाज़ा लगाएं खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में आता है, वो भी खूबसूरत थी और नस्बत के अंदर भी, फैमिली नस्बत के अंदर भी, वेल्थ के अंदर भी, हर लिहाज से वो, और ऐसी थी कि उनको बहुत ज़्यादा प्रपोज़ल आते थे शादी के, लेकिन खुद उनका तजर्बा ऐसा हो गया था शादी से, उनके जो रिश्ते पहले जो हुए थे तो कहती थी अब मुझे नहीं करनी, उनका एक जहन बना हुआ था। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई, वो मुलाकात किस लिए थी, वो शादी के लिए नहीं थी, वो इसलिए थी कि वो रिपोर्ट करना था उन्होंने, कि बताना था कि भाई ये फ़ायदा हुआ, इस तरह हुआ, या आपका सामान है सारा कुछ उनसे डील। तो कहते हैं उस मुलाकात के अंदर ही खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने उनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ यानी रुझान हो गया कि ये कोई आम शख्स। अब देखें ना, ज़ुलैखा और यूसुफ़ का हम वाक़ सुनते हैं, उन्होंने खाली देखा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न के बारे में क्या आता है कि ज़ुलैखा का पूरा वो जो आप यूसुफ़ अलैहि सलाम का पूरा हुस्न तो अल्लाह ने दिखा दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा हुस्न तो अल्लाह ने अभी दिखाया ही नहीं था। तो क्या हाल होगा जब खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिली होंगी। तो वो जब चले गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से, तो उनकी जो खादिमा थी वो पूछती हैं कि आज आप अपने होश आवाज़ में नहीं है, आप आज हाजिर नहीं है, वजह क्या है। तो कहती हैं कि मैं सोच रही हूँ कि मैं इनकी तरफ पैगाम दूँ, मैं इनकी तरफ पैगाम दूँ, लेकिन मुझे ये डर है कि शायद ये पैगाम एक्सेप्ट ना हो। तो कहती हैं आप मेरे, अगर आप चाहती हैं तो आप मेरे पे छोड़ें। इधर एक और सबक हमें मिल रहा है, ये पैगाम लेके गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, इनकी जो खादिमा थी, इनकी जो साथ होती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खदीजा और मैं, वो तो एक तो ऐसी बड़ी निस्बत फैमिली से, फिर वेल्थी, फिर तो कह, लेकिन फिर वो उन्होंने भी देखा कि देखो पैगाम आया इसका मतलब वो सीरियस होंगी, तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर उनकी तरफ से आए तो मेरी तरफ से भी। फिर दोनों तरफ के बड़े मिले, यहाँ या इधर कोई कहता है कि अबू तालिब गए थे, कोई कहता है हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु गए थे यानी ये पैगाम लेके उनकी फैमिली की तरफ, या जो सारे मामलात करने में। और जो महर दिया गया खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का, वो कोई लिखता है कि 20 जो है बकरियाँ थी, और कोई कहता है 20 ऊँट थे जो खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का महर था। तो अलबत्ता यहाँ पे हमें तीन चीज़ें समझ में, एक तो ये है कि रिश्ता तीनों लिहाज से इस्लामी है अगर बस हदूद के अंदर हो, खुद पसंद करें फिर भी इस्लामी, खदीजा रज़ी अल्लाह ने खुद पसंद किया ना, सिफात को देख के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खदीजा रज़ी अल्लाह की सिफात देखी जिस तरह की वो औरत थी, खातून थी, और खदीजा रज़ी अल्लाह ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात देखी, इसलिए ना सिफात पे क्या क्वालिटीज़ हैं उस बंदे में। और दूसरा कि पैगाम कोई भी तरफ से जाए इस्लाम, आज ऐप समझते हैं कि लड़की वाले लेके आ जाएं बात, या लड़के वाले, किसी ट्रेडिशन में होता है भाई लड़के वाले लेके जाएंगे, किसी में होता है भाई लड़की वाले लेके जाएंगे, भाई लड़के वाले लेके जाएं, लड़की वाले लेके जाएं, या दोनों का आपस में कोई मामला हो जाए आपस में, इस तरह के, ये नहीं कि ये कि समझ में आ जाए तो फिर दूसरों को भी इन्वॉल्व कर दें, तो ये सब तरीके जायज़ हैं बस शरीयत के बाउंड्रीज़ में। ये सारे हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सबक मिलते हैं। अलबत्ता जब इन दोनों की फिर शादी हो गई और अल्लाह सुबहान व तआला ने इन दोनों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का जो उम्मत की माँ है, उनको 6 बच्चे अल्लाह ने नसीब किए, तीन जो है, जो 2 लड़के और 4 लड़कियाँ, वैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 7 बच्चे थे, लेकिन एक बेटा जो है बाद में मारिया क़िब्तिया से हुआ जो इब्राहिम थे, लेकिन 3 जो बेटे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, 2 इनसे और 1 मारिया क़िब्तिया से, तीनों छोटी उम्र में इंतकाल कर गए। 3 बेटे कौन थे? कासिम, अब्दुल्लाह, इब्राहिम, ये 3 बेटे थे, तीनों छोटी उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे इंतकाल कर गए। 4 बेटियाँ कौन थी? ज़ैनब, रुकैया, उम्म कुलसूम और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा। फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की तो शादी भी
अली रज़ी अल्लाह अन्हु से, और जो दो दो जो बेटियां थीं उम्मे कुलसूम और रुकैया, उनमें से जैसे ज़ैनब रुकैया उम्मे कुलसूम, उनमें से दो की शादी हुई उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से। दो की शादी उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से कैसे हुई? पहले एक की शादी हुई, जब उनका इंतकाल हो गया तो दूसरी की। इसलिए उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का एक टाइटल भी था ज़िन नूरैन, दो नूर वाला, क्योंकि आपकी आप ससम की बेटियां उनके निकाह के अंदर, तो आप ससम के कितने? सात। अब ये मैं क्यों उनके नाम बता रहा हूँ, उनकी किससे शादियां मैं क्यों बता रहा हूँ? इसलिए कि आज हमारे जनरेशन्स के अंदर जो फुटबॉल प्लेयर्स होते हैं, जो टीवी स्टार्स होते हैं, उनके हमें ये भी पता होता है कब शादियाँ हुई, कब कोई क्लब बदल रहा है, कब किसका किसका रिश्ता है, किसके कौन से बच्चे क्लब के अंदर हैं, किसके कौन से बच्चे एक्टिंग में आ रहे हैं, ये सब चीज़ें हमें फॉलो भी कर रहे होते हैं शौक़ से, और दूसरों को भी शौक़ से बता रहे होते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में हमें ज़ीरो पता होता है। यहाँ तक हाल है कि कभी कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी नहीं पता होता, आपका कौन नबी है? नबी है, उनका नाम, उनकी निस्बत, उनके वालिद का नाम, उनकी वालदा का नाम, उनके बच्चों के नाम, उनके अज़वाज मुतहररात के नाम, उनके दोस्तों के नाम, जो रोल मॉडल से वाकई, ये हमें सीखना ज़रूरी है। और ये खाली इस तरह नहीं है कि शौक़ हो तो, मैं आपको यहाँ तक बात कर दूँ कि सीरत सीखना हम पे फ़र्ज़ है। क्यों? मैं वापस आपको इस बात के ऊपर लेके आऊँ, सीरत क्यों सीखना फ़र्ज़ है? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान में फरमा रहे हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाहा फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाहु वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। अगर आप दावा करते हैं कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, जो कि हर ईमान वाले ईमान वाली का दावा है ना कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहे हैं कि फिर किसकी इत्तबा करो? हुक्म आ रहा है फत्तबिउनी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो। नबी सल्लम का हुक्म है कि उन लोगों को कह दीजिए, यानी नबी सल्लम की इत्तबा हो। नबी सल्लम की इत्तबा कैसे होगी जब उनके बारे में पता नहीं होगा? हम किसी को कैसे फॉलो करेंगे जब पता ही नहीं होगा? हमें पता ही नहीं ए टू जेड नबी सल्लम के बारे में। मैं मुझे अब तक याद है, ऑस्ट्रिया का एक नौजवान लड़का, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया का जो जर्मनी के साथ छोटा सा मुल्क, उसका नौजवान लड़का मेरे साथ एक सफ़र में था और इस्लाम की तरफ नया नया मुतवज्जो होता, मुझसे उसने एक दिन पूछ लिया कि आप सल्लम ये फ्रूट खाते, एक कोई फ्रूट के बारे में पूछा, ये फ्रूट खाते थे या नहीं खाते थे, और अगर खाते थे तो कितनी मकदार में खाते थे और कैसे खाते थे। शौक़ देखें, आज हमें यही नहीं पता कि आप सल्लम की नमाज कैसे थी, वज़ू कैसे करते थे, पड़ोसियों के साथ कैसे थे, लोगों के साथ कैसे थे। तो इसको सीखना है, और ये बेस्ट एग्ज़ाम्पल है ज़िंदगी के लिए, कामयाब होने के लिए, दुनिया और आखिरत के लिए। उसके दो तीन तरीके समझ लें, इंशाल्लाह बाकी जो कंटिन्यू हम करेंगे आप ससम की जो 40 साल और 40 साल की बात की ज़िंदगी का, इंशाल्लाह अगले जो महीना होगा, अभी सितंबर का ये लेक्चर था तो अक्टूबर के अंदर, क्योंकि अभी सफ़र महीने में हम चल रहे हैं, और रबीउल अव्वल में हम इंशाल्लाह एंटर होंगे, और रबीउल अव्वल और फिर रबीउल आखिर इंशाल्लाह। तो अगले महीने जब हमारा होगा लेक्चर तो हम रबीउल अव्वल के बीच के हिस्से में होंगे और रबीउल आखिर की तरफ जा रहे होंगे। तो अक्टूबर का जो पहला वीकेंड होगा, अगर कोई ज़रा देख के बता दे कि डेट्स कौन सी होंगी, तय तो हमारा हो चुका है लेकिन वो जो पहला वीकेंड आ रहा है उसमें 7th अक्टूबर सैटरडे हफ्ते वाले दिन इंशाल्लाह, तो हमारा अगला लेक्चर इसी तरह होगा जैसे ज़ोर की नमाज़ हम पढ़ेंगे, और ज़ोर की नमाज़ के बाद इंशाल्लाह होगा। तो ये चीज़ को इंशाल्लाह ध्यान में रखें, और कुछ चंद बातें इस तरह की सीरत का शौक़ रुझान कैसे बढ़ाएं हमारे अंदर। पहली चीज़ तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ें। उसका बेस्ट तरीका क्या है? घर में तालीम शुरू करें, यानी कोई ना कोई हदीस रोज़ाना पढ़ें, और हयात सहाबा, सहाबा की ज़िंदगी को पढ़ें, क्योंकि वो रोल मॉडल्स थे, वो सहाबा को, वो अल्लाह के नबी को फॉलो करते थे। एक छोटा सा वाक्य बता के मैं बात को इंशाल्लाह इख्तिताम पे करूं। फ्रांस के अंदर इन्होंने कोई जैसे यहाँ पे होता है ना इर्केस डॉग होता है, तो उसको, या इर्केस वेक्का होता है, जिसमें बच्चों को बताते हैं कि भाई मुख्तलिफ कौन कौन से शोबे हैं जिस पर आप जा सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो वहाँ पर उन्होंने बच्चों के लिए दिन रखा था स्कूल के अंदर। अब सब बच्चों ने, किसी ने लिखा भाई मैं जो है एम्बुलेंस ड्राइवर बनना चाहता हूँ, कोई मैं ट्रक ड्राइवर बनना चाहता हूँ, कोई मैं डेंटिस्ट बनना चाहता हूँ, डॉक्टर बनना चाहता हूँ, ये बनना चाहता हूँ। तो एक बच्चे ने लिख दिया कि मैं सहाबी बनना चाहता हूँ। अब टीचर परेशान हो गई कि भाई ये कौन सा शोबा आ गया जो फ्रांस में नया है, जो मुझे नहीं पता। तो उस बच्चे से पूछा तो वो बच्चा कहने लगा कि हमारे यहाँ रोज़ाना पढ़ते हैं किताब में रोज़ाना, तो अम्मी अब उनके बारे में बताते हैं, और वो बहुत
वो ज़बरदस्त काम करते, तो मैं भी वही काम करना चाहता हूँ, वो काम अच्छा है। तो उससे इंटरेस्ट टीचर को पैदा हुआ, उसने पेरेंट्स मीटिंग में उन पेरेंट्स को बुलाया, और करते करते वो बाद में मुसलमान हो गई। उसको इंटरेस्ट हुआ कि ये जो शौब है, मैं इसके बारे में तो पढ़ूँ, जो ये इनके लीनिया के बारे में बात करी, मैं भी तो पढ़ूँ उसके बारे में। वो तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला, कभी कभी बड़े बड़े जो लेक्चरर होते हैं उनसे फ़ायदा नहीं होता, छोटे छोटे बच्चे भी काम कर जाते हैं। उसका सवाब किसको मिलेगा? माँ बाप को मिलेगा। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे अपनी एक तो मुस्लिम आइडेंटिटी मजबूत करें और स्ट्रॉन्ग हो, जो इस वक्त के हालात चल रहे हैं, जिसमें हमने पिछले महीने भी तरबियत पर बात की थी, हालात इस वक्त इस तरह के चल रहे हैं कि बड़ा मुश्किल है तरबियत करना, लेकिन अगर हम खुद माहौल नहीं बनाएंगे तो फिर कोई भी ब्लेम करने के लिए नहीं, हम खुद हैं। तो माहौल घर में बनाए, नीयत करें कि सीरत पढ़ानी है, सीरत पढ़नी है, ख़ुद भी सीरत सीखनी है। तो अल्लाह सुब्हान तआला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह सुब्हान तआला। और साथ साथ इंशाल्लाह अगले महीने जो हमारा लेक्चर होगा, जैसा कल जो है स्वीडिश में यही होगा, यही लेक्चर स्वीडिश में होगा कल इतवार वाले दिन। तो जो आप जानते हैं जो स्वीडिश बोलने वाले हैं या जिनको उर्दू नहीं आती, तो उनको भी आप कहें कि भाई यहाँ पे इसी तरह फैमिली का एहतमाम है इतवार वाले दिन। इसी तरह नेक्स्ट मंथ जो होगा 7th को उर्दू में होगा, इसका जो सिलसिला कंटिन्यू करेंगे, अगला हिस्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो लेटर लाइफ थी, जो नबूवत के बाद की, उसको इंशाल्लाह हम कंटिन्यू करेंगे। और इसी तरह 8th को स्वीडिश में होगा, उसके अंदर स्वीडिश में वही चीज़ को कंटिन्यू करेंगे। तो इंशाल्लाह खुद भी आएँ और लोगों को लाएँ और दूसरों को भी इंशाल्लाह इसके बारे में इन्फॉर्म करें। जज़ाकअल्लाह खैर। ब्रोना सर वारे नोगो तिबिल सैया व्हाट्सअप नु इन आई अवस्लूटर अले ओके तो इंशाल्लाह अभी हम दुआ भी करेंगे, और ये कि इंशाल्लाह दुआ के बाद खाना भी होगा। और दो तीन बातें बस करके इंशाल्लाह इख्तिताम करता हूँ। एक तो ये कि इंशाल्लाह देखें, ये मस्जिद है, अल्लाह का घर है, हम चाहते हैं कि यहाँ पे सारे आएँ और लोग आएँ, जितने आ रहे हैं और लोग आएँ। और इरादा तो इंशाल्लाह ये भी है कि इस मस्जिद को इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो और एक्सपेंड भी करेंगे, अल्लाह ने लिखा होगा तो होगी इंशाल्लाह, एक्सपेंड भी होगी, कुछ बात भी चल रही है इस बारे में। लेकिन उसके लिए क्या है कि आने वाली जनरेशन ने इसको संभालना है। जो हम इधर बैठे हुए हैं, हमने भी चले जाना है, आगे ने संभालना है, किसी की अपनी जगह तो है नहीं। उसके लिए एक तकलीफ कभी कभी बर्दाश्त करनी पड़ती है, वो ये है बच्चों का शोर। देखें, किसी को सुनने में मुश्किल होती है, किसी को बोलने में। अब मैं आप यकीन करें, जब मैं इधर बैठ के बात कर रहा होता हूँ, मुझे सबसे ज़्यादा तवज्जो में मुश्किल होती है। लेकिन उसका फ़ायदा क्या है जो ये बच्चे यहाँ पे शोर कर रहे हैं? कि एक तो ये कि वो आते रहेंगे, उनको अगर रुकावट नहीं होगी, और वो माँ बाप भी लाते रहेंगे अगर उनको रुकावट नहीं होगी। बस हमें थोड़ा सा अपने लिए भी और बच्चों के लिए भी बर्दाश्त करना होगा। लेकिन साथ साथ एक चीज़ ये सोच लें हम कि अगर मस्जिद की जो कमेटी है या जो मस्जिद के इमाम है या दूसरे जो माँ बाप आ रहे हैं इधर, हम मिल के अगर ये सोच लें कि बच्चों के लिए भी पैरेलल कोई एक्टिविटीज़ कर सकें। जगह है मस्जिद में, आगे भी जगह है, कमरा भी है, तो अगर इस तरह कुछ कर लें तो उससे ये होगा जो बड़े होंगे जो तवज्जो चाह रहे हैं उनको तवज्जो भी मिल जाएगी, जो बच्चे हैं जिनको और कुछ चाहिए, क्योंकि उनके लेवल की कभी कभी बात नहीं होती ना, तो उनकी गलती नहीं है, बच्चों को तो एक्टिविटीज़ चाहिए। कम से कम मस्जिद के माहौल में एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, लेकिन उस एक्टिविटीज़ को या उन एनर्जी को डाइवर्ट हमने इस तरह करना है कि उसको इस्तेमाल करें किसी पॉजिटिव चीज़ में। तो ये हम चाहेंगे कि इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ तक, जहाँ आप ये सोचें कि अगले महीने हम आएंगे इंशाल्लाह इस सिलसिले को कंटिन्यू करेंगे, दिलचस्पी से इंशाल्लाह आप सबका सीरत का दूसरा हिस्सा सुनेंगे, तो ये भी सोच लें कि बच्चों के लिए अगर कोई सजेशन हो, तो जैसे हमारे नसर भाई हैं इधर मस्जिद कमेटी के और कोई हैं, या आप मस्जिद को लिखना चाहें, तो भाई ये थोड़ी राय दे दें कि बच्चों के लिए क्या हम कर सकते हैं। और आप लोग में से कोई अगर टैलेंटेड हो इसके अंदर कि भाई मैं ये इस चीज़ के लिए पेश कर सकता हूँ, तो सबका वॉलंटियरली काम है, अल्लाह के लिए काम है। तो कोई अगर कोई राय हो तो इंशाल्लाह ज़रूर आप लिख दें कि बच्चों के लिए हम एक्टिविटीज़ कैसे कर सकते हैं, ताकि और भी बच्चे आएँ और जो बच्चे आ रहे हैं उनकी एनर्जी भी सही इस्तेमाल हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको जज़ाए खैर दे, अमल की तौफीक अता फरमाए, इस्लाम पर ज़िंदगी और ईमान पर खात्मा नसीब फरमाए, अल्लाह के अहकाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर ज़िंदा रखने वाला बनाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतुल मुत्तकीन वनहनु लिज़ालिका मिनश शाहिदीन। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا الله يا ارحم الراحمين، يا اول الاولين، يا اخر الاخرين، يا راحم المساكين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.